अलहमदल्ला लज़ीन इस्तफा आज मैं ये जो बात करने वाला हूँ अमूमन ऐसे करता नहीं हूँ मैं मगर बीच में कुछ सूरत हाल ऐसी बनी अभी पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने कोई कादियानी अहमदियों के लिए कोई फ़ैसला अपना रिवर्स किया है उस पर जो है वो आ, मेरे मोहतरम बहुत मोहब्बत करता हूँ मैं उनसे अपने मोहित पीर साहब तो उस पर बहस कर रहे थे उन्होंने बहुत अच्छा कहा अपने बहस करने के बाद कि मुझे इस पर बताइए इस फैसले के ऊपर कि जो मैं बात कर रहा हूँ मुझे कमेंट्स कीजिए मेरा इस बारे में कोई नॉलेज नहीं है तो बहुत आज उनकी जो बात थी वो तकरीबन कह रहे थे कि 200 के करीब लोगों ने किया है तो मगर उसके बाद जो उन्होंने बात की वो बात भी करने से पहले अगर वो ये कह देते कि ये बात मैं करना चाह रहा हूँ इस पर भी मुझे जो है उन्होंने ख़ुद तस्लीम किया बड़ी बात है कि मेरा नॉलेज नहीं है तो अगर ये बात वो कह देते तो बेहतर रहता लोग उनको जिनके पास दीन का नॉलेज है।, है मैं उन लोगों में शामिल नहीं हूँ जिनके पास दीन का नॉलेज है तो अच्छा होता तो इस दफ़ा उन्होंने जो बात की वो गालिबा उन जो उनकी सोर्स है अथेंटिक नहीं है बहुत और वो ऐसी बात कहे गए कि क्या कहना चाहिए बिल्कुल क़ुरान के ख़िलाफ़ पढ़ती हैं जो आज वो बात कर बैठे ना उनका सोर्स क्या है कहाँ से उन्होंने लिया है ये तो मैं आज उनका नाम नहीं लेता मैं उनका बहुत बड़ा प्रस्ता हूँ उनसे मोहब्बत करता हूँ मेरी मोहब्बत का ये आलम है कि डीसी में बैठकर कर बाज़ मरतबा जब वो टाई लगा कर अपना वीलाग करते हैं तो वो देखते नहीं अपने आप को टाई इतनी ज़ोर से बंद हुई होती है कि दोनों कमीज़ के शोल्डर खिंचे हुए होते हैं दिल करता है किसी तरह उनसे कॉन्टैक्ट करूँ मगर नहीं कर सकता क्योंकि मेरी भी ये फील्ड नहीं है अल्लाह भला करे मेरी डॉटरिन ला है जो होल्ड करती है अदरवाइज़ मुझे तो फ़ोन चलाना भी नहीं आता और अगर आपको याद हो तो बहुत अर पहले दिसंबर में मैंने जब वो वीला किया जिसका नाम था कायद कायद काए, आजम और ख़ान पर एक ही वार तो उसमें मैंने अपने सुनने वालों से अपील की थी कि काश आप मोहित दादा साहब या और या मकबूल जान को ये मैसेज दे दें कि इस वाक़े पर अगर वो सैर हासिल गुफगू कर सकें क्योंकि बहुत ज़्यादा नॉलेजबल लोग हैं आज पीर दादा साहब ने जो बात कर दी मैं उसकी तस् कर दूँ आज मैं कोशिश करूंगा पहली मर्तबा किसी तरह उनको ये पैगाम भेज सकूं कि जो कुछ उन्होंने बोला है उसकी तस्सी कर ले वो किसी और बड़े आलम दीन से ना बात करके पहली बात जो उन्होंने की वो ये है कि हजरत सलाम एक जीविश रिफार्मर थे ये क़ुरान के बिल्कुल मुखालिफ बात है कुरान इस बात की कुरान इस बात की तरबीज क्या ये बात ही नहीं कहता कुरान कहते हैं कि ईसीाम भी इसी तरह नबी या रसूल थे जिस तरह मूसी आसमाम रसूल थे या नबी थे मगर वो अपनी नई शरीयत नहीं लाए थे शेय शरीत मूसभी को यानी तौरात ही को जो है उसको पीच कर रहे थे वो मगर ये कहना कि वो जीव शरीफार्मर थे कुरान के ख़िलाफ़ बात है क्योंकि अल्लाह ने कुरान में फरमाया वक़ नब नबन मरियमा मुसद कल्ल में बेनादही मिनत तौरत व आता ना इंजील। वो उसकी तस्दीक करते थे तौरात की और हमने उन्हें इंजील फरमाई। इसलिए हम मुसलमानों का ईमान है कि चार इस वक्त जो किताबें अल्लाह ने वही की हैं और जिनके नाम महफूज़ हैं और बाकी तालीम सिर्फ़ कुरान की महफूज है वो ज़बूर हज़रत दाऊद पर नाजिल हुई तोरेत हज़रत मूसा साम पर नाजिल हुई अनाजील और इंजील जो है वह ईसी सलाम पर और कुरान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुआ तो आप जो यूश रिफार्मर नहीं थे और आप पर इंजील नाजिल हुई थी और दूसरी बात जो मूद पीरजादा साहब ने कही वो उससे भी बहुत ज़्यादा क्या कहना चाहिए एक मेरे पास लफ्ज़ नहीं है मैं कैसे उन्हें मुखातब करूँ उन्होंने कहा कि हज़रत ईसा सलाम के एक भाई थे ना ये तो मतलब उन पर तोमत है एक ना ये तो ऐसी बात किस तरह कर दी मैं फिर कहूँगा कि इन मौजू पर अगर गुफ्तु करें तो वो तहकीक कर लिया करें हज़रत ईसा तो जैसे कि अल्लाह ने फरमाया कुरान में इस ख़ालत मलाय का तो या मरियम हो इन बशर के बेकले मतमिन हुसन हलमसी हो य सब नो मरियम जी ना मरियम ए मरियम तेरे ईसा की अल्लाह बशारत दे रहा है तुझे फिर आपकी तारीफ़ की उन्होंने ना ये सुनकर बीवी मरियम ने कहा कालत रब अन्ना यूनली वाला दूँ व वा लमयम ससनी बशर है मेरे रब मेरे मेरे बेटा होगा कैसे इस दुनिया का कानून तो ये है कि जब कोई और लमयम ससनी बशर यहाँ पर रिश्ते आारे में बयान किया कि मुझे तो किसी बशर ने छुआ था छुआ था कि मेरी बेटा कैसा होगा काला कजाल के ला हो का, मरियम क्यों परेशान हो रही है अल्लाह ने कहा हम जिस तरह चाय पैदा कर सकते हैं मर्द और और औरत से भी जो औलाद पैदा करते हैं अल्लाह ने कहा वो हम हैं और बग़ैर बाप के जो ईसा को पैदा करेंगे वो भी हम हैं यहाँ पर मैं एक अपने जन से काम लेता हूँ मैं अंदाज़ा लगाइए फिर बता रहा हूँ कि पीरजादा साहब का इतना मोहब्बत करने वाला हूँ कि सिर्फ उनकी बातें नहीं सुनता उनके पीछे जो आजकल वो किताबें दिखा रहे हैं उन सब किताबों को भी गौर से देखता हूँ और जहाँ तक मेरी छठी इस काम करती है ये ालिबा उन्होंने आईडिया कि हज़रत ईसा जो है वो जूशरे रिफार्मर थे और उनका भी उनका एक भाई भी था ये ालिबा आलम मैंने पढ़ा नहीं है कहीं वो एक किताब उनके पीछे रखी होती है रेज़ा असलान करके कोई राइटर था कोई महत्क कभी वो कुछ हो जाता है कभी कुछ हो जाता है वल्लाम क्या ालिबा ऐसा ना हो आलम मेरा सन है ये हो सकता है गलत हो वरना अदरवाइज़ ये तो कुरान के बिल्कुल ख़िलाफ़ है हैं सलाम का कोई भाई नहीं था सलाम को भाई कहने से मुराद ये कि बहुत बहुत बड़ी तोहमत हो जाती है मरियम पर और वो ज्योश रिफार्मर भी नहीं थे दूसरे याद रखिए कि मूसा सलाम का इससे पहले भी हम एक वीडियो में बात कर चुके हैं कि आम मुसलमानों को ये गलत फहमी है कि ईसाई जो है वो हज़रत ईसा की उम्मत है और यहूदी जो है वो हज़रत मूसा की उम्मत है ऐसा नहीं है मेरे भाइयों आदम आदम सलाम से लेकर रसूल वसल्लम तक जितने भी रसूलों ने जो कुछ प्रीच किया है जिसकी दावत दी है उसका नाम इस्लाम है अरबी में हम इसे इस्लाम कह रहे हैं उस वक़्त जो किताबें नाजिल होती होंगी उनमें आलम वो क्या कहा जाता हो मगर वहदानियत अल्लाह की इस्लामी का होता था हर नबी का पैगाम जो है वो इस्लाम था हजरत मूसा का पैगाम यहूदियत नहीं था और ना ही आप पर ईमान लाने वाले यहूदी थे आप पर ईमान लाने वाले ऐसे ही मुसलमान थे जैसे रूल रसूल ल्ला, सल्ला व् पर ईमान लाने वाले हम मुसलमान हैं हज़रत मूसा ने हज़रत ईसा ने जब अपनी तालीम देनी शुरू की जो हवारी ईमान लाए वो भी ऐसे ही ईमान वाले थे जैसे मैं और आप ईमान वाले हैं और मुसलमान हैं ऐसे ही वो मुसलमान थे तो जो जूडम या जूशम हजरत मूसा की तालीम नहीं है हजरत मूसा तौरात के पैरों थे और तौरात ने अल्लाह की वैदानियत का इस्लाम का दर्ज दिया था और उन पर ईमान लाने वाले मुसलमान ही थे तो ये तीन चीज़ें हैं जो उन्होंने कही थी इसकी तस्ह कर लें वो कि यूडिज़म तो हज़रत मूसा के तो गालिबा सैकड़ों साल कुछ बाद ना हज़रत ईसा से तीन चार सौ साल पहले यहूदियत पैदा हुई है इस नाम और इस तालीम के साथ जो आप अपने आप को आज यहूदी या यूडिज़म कहलाते हैं ना तो हज़रत मूसा की तालीम इस्लाम थी तोड़ैत थी हज़रत ईसा की तालीम इंजील थी और वो तो को हाथ में लिए हुआ थे तो ही की को तस्ही करते थे उसकी तो ही को कहते थे कि हज़रत मुसफ़र लाजिम हुई है तस्ही कर लें आ, ये अगेन मैं कह रहा हूँ कि मैं मोहित साहब का नाम नहीं लेता अगर चंद दिन पहले उन्होंने अपने एक मोहतरम सहाफ़ी की जिन जिन जिस पर इनकी बहुत मेहरबानी है उनके बारे में एक बात की थी कि किस तरह पेट जो है वो बड़े बड़े अच्छे होनहार सहफियों को माली अखबार और माली टी वियों का गर्विदा कर देता है खैर अलहमदिल्ला मेरे साथ ऐसा मामला नहीं है मैं बहुत मोहतरम समझता हूँ मोहित पीरजादा साहब को काश किसी तरह ये पैगाम उन तक पहुँच जाए आज मैं कोशिश करता हूँ वैसे कि किसी तरह इन शाह ते पैगाम देने की कोशिश करूँ क्योंकि ये वो बात है कि अगर सुनेंगे तो उनकी इलमियत पर भी जो है आ, असर पड़ेगा इससे और एक बात और कहता चलूँ इनका इतना नाली है मोहित पीरजादा साहब का मेरी ख्वाहिश होती थी कि जब ये कोट करते हैं यूरोपियन स्कॉलर्स को यूरोपियन क्या कहना चाहिए जूडिशरी के बड़े बड़े जो नाम हैं उन्हें तो मेरे दिल में हसरत होती थी कभी कभी कि काश पीरजादा साहब कभी कुरान की कोई आयत कोट करें रसूल्ला सल्ला वसलम की कोई हदीस कोट करें काश इनके बाद इमाम गज़ाली का कोई कौल नोट करें किसी क्या कहना सादी का कोट जो है वो नोट करें इमाम अबू हनीफ़ा को कोट करें मौलाना रूम को कोट करें आ, कभी नहीं कर सके मेरी दुआ है कि जितनी किताबें उनके पीछे रखी हैं और उन्होंने पढ़ी हैं काश वो इस्लामिक लिटरेचर पर तोह दें ताकि हम भी उनसे मुस्फ़ी हो सकें वामाबलाक व आखिर दामाना अनिलहमदल रबीआलमीन